ये थाना बिलग्राम में कल लक्ष्मी पत्नी विमलेश कुमार, ये ग्राम तरौली की रहने वाली थी। वो जीने के नीचे अपना गृह कार्य कर रही थी। जीना गिर जाने से इनकी उसमें दब के मृत्यु हो गई है, जिनका पंचायतनामा पोस्टमार्टम करने की कार्रवाई की गई है। इसके अलावा थाना कोतवाली बेनीगंज के ग्राम गोविंदपुर में एक 70 वर्षीय बुजुर्ग जिनका नाम है माइकिन, उनकी डेथ हुई है जो है मकान गिरने से ही। इसके अलावा थाना बघौली क्षेत्र में भी दीवार गिरने से वारिस अली पुत्र असगर अली, जो भीठादान के निवासी थे, वो अपने कमरे में सो रहे थे। छज्जा गिर जाने से उनकी भी